Jai Hind student, welcome to biology class. Now student, in this lecture we will discuss about the test tube baby. Now test tube baby को समझने से पहले हमें एक टेक्नोलॉजी को समझना होगा जिसको हम बोलते हैं IVF टेक्नोलॉजी. Now what is an IVF technology? Because IVF technology only results in the formation of a baby जिसको हम बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी. सो IVF का फुल फॉर्म क्या है? इन विट्रो फर्टिलाइजेशन. IVF मीन्स होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन. नाउ अब ये क्या होता है और इन विट्रो का मतलब क्या है? इन विट्रो माने होता है आउटसाइड द बॉडी. ठीक है, बॉडी के अंदर नहीं, आउटसाइड द बॉडी इन अ लैब, इन अ कंट्रोल्ड कंडीशन जो फर्टिलाइजेशन कराया जाता है, उस ऐसे फर्टिलाइजेशन को हम बोलते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन. और जो बेबीज़ डेवलप होते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में, सच बेबीज़ आर नोन एज टेस्ट ट्यूब बेबीज़. नाउ व्हाट हैपन इन केस ऑफ सम वुमेन, कुछ वुमेन्स में क्या होता है, ओविडक्ट जो है वो ब्लॉक होती है. नाउ व्हेन द ओविडक्ट इज ब्लॉक्ड देन व्हाट विल हैपन? यू कैन इमेजिन योरसेल्फ, क्या क्या हो सकता है. जो एग है वो पास नहीं हो पाएगा, या हम कह सकते हैं जो स्पर्म्स हैं वो एग के पास नहीं जा पाएंगे. जब स्पर्म्स एग के पास नहीं पहुंचेंगे तो क्या होगा? फर्टिलाइजेशन नहीं होगा. सो दिस इज द टेक्निक इन विच you can do the fertilization outside the body of the female in a lab in a controlled condition. Such type of fertilization is done through IVF technology. Now the women where oviducts are blocked, so here what happen, they are unable to hold the eggs. This means that these women are not able to bear babies because of the blocked oviduct. सिंपली है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन नहीं होगा. ठीक है, एग अगर रिलीज भी हुआ तो ओविडक्ट ब्लॉक है तो वो रास्ते में ही स्टॉप हो जाएगा. ओके, आप ये कह सकते हो. या फिर और क्या हो सकता है कि जो है जो स्पर्म्स हैं वो एग तक नहीं पहुँच पाएंगे. ओके, सो ड्यू टू द प्रोसेस ऑफ vitro fertilization or IVF technology. Now here what is done, how it is done? It is done in a lab, मैंने बताया, not inside the body of the female. इसमें क्या करते हैं, freshly released eggs that is taken out. Okay, that is taken out, and the male sperms that is also taken out, okay, from the body, and then the fertilization is done externally under the controlled condition. It's not an easy, okay, but it happens also. okay, ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप है और होता भी है. ओके, और यहाँ आप इंडिया में ही अगर बात करिए, देयर आर मेनी IVF इंस्टीट्यूट. आपको मिल सकते हैं हर सिटी में एक IVF इंस्टीट्यूट, खासकर जो मेट्रोज़ हैं वहाँ पे आपको ईजिली मिल सकता है. सो फिर वहाँ पे जो है एग्स जो हैं वो दे आर टेकन आउट फ्रॉम द बॉडी. ठीक है, थ्रू सिरिंज विद द हेल्प ऑफ, देन स्पर्म्स भी लिए जाते हैं और दोनों का फर्टिलाइजेशन कराया जाता है इन अ पेट्री डिश. ओके, वंस द फर्टिलाइजेशन इज कंप्लीट, means once the zygote is formed, then this zygote is allowed to develop for a week. एक वीक तक उसका डेवलपमेंट देखते हैं, ग्रोथ देखते हैं. ओके, आउटसाइड द बॉडी ऑफ द फीमेल, मीन्स या तो हम ये कह सकते हैं एम्ब्रियो बने तक, क्योंकि आपको पता है यूट्रस में एम्ब्रियो का इम्प्लांटेशन होता है. ठीक है, जब डिवीजन हो जाता है तो दिस ज़ाइगोट इट डिवाइड्स आउटसाइड द बॉडी ओनली. ठीक है, एक वीक तक डिविजन्स होते हैं, बिकॉज दीज डिविजन्स दे अकर, डिवीजन तो फर्टिलाइजेशन के हाफ एन आवर के बाद ही स्टार्ट हो जाते हैं फीमेल की बॉडी में, एंड कंटिन्यू टिल 7 days. ओके, तो इसीलिए 7 days तक उसको बाहर रखा जाता है इन अ सेफ कंडीशन, एंड फाइनली व्हेन द एम्ब्रियो हैज़ डेवलप्ड देन इट इज़ ट्रांसफर्ड इनटू द वुमेन यूट्रस. फिर उसको वुमेन यूट्रस में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, इम्प्लांट कर दिया जाता है. ठीक है, तो इन दिस वे बाकी जो प्रोसेसेस होते हैं दैट इज़ जस्ट लाइक अ नॉर्मल बेबी. ठीक है, जो ग्रोथ होती है वो सब कुछ नॉर्मल होता है. बस यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि वो वुमेन्स जो हैं दे कांट बियर अ बेबी, वो बेबी को बियर नहीं कर सकते, उसमें नेचुरल फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता है. इसलिए जो है फर्टिलाइजेशन जो है वो आर्टिफिशियली तरीके से कराया जाता है इन अ लैब, इन अ सेफ कंडीशन, इन अ कंट्रोल्ड कंडीशन. एंड द बेबीज़ दैट आर बॉर्न with the IVF process, such babies are known as test tube babies. So this is all about the IVF technology and test tube baby. हाँ, यहाँ पे ये जो नाम है इट इज़ क्वाइट कन्फ्यूजिंग कि टेस्ट ट्यूब बेबीज़, यहाँ टेस्ट ट्यूब का कोई रोल नहीं है. ओके,
डोंट कंफ्यूज इट विद द रोल ऑफ द टेस्ट ट्यूब। यहाँ कोई टेस्ट ट्यूब में ग्रोथ नहीं कराई जा रही है, सिंपली बाहर ग्रोथ कराई जा रही है, एम्ब्रियो जाइगो फर्टिलाइजेशन कराया जा रहा है, और जो बेबीज़ बॉर्न होते हैं उनको हम टेस्ट ट्यूब बेबीज़ कहते हैं। सो दिस इज़ ऑल स्टूडेंट, थैंक यू एवरीवन।